सकते हैं मैंने पूरे का पूरा केचप डाल दिया है। कैमरामैन क्लोज आओ। तो भाई लोग आप देख सकते हैं मैंने पूरे का पूरा केचप डाल दिया है अपने आइसक्रीम के अंदर। अब मैं अपना फाइनल स्टेप की तरफ चलता हूँ। एक हो गया। दो चम्मच हो गए मेरे पूरे। यार अजीब टेस्ट है, खट्टा मीठा सा। और ये था मेरा गाइस लास्ट चम्मच। तो फाइनली दोस्तों मैं अपना चैलेंज पूरा कर चुका था। तो भाई आपका भी चैलेंज हो गया एक्सेप्ट और कंप्लीट। अगर जो भी भाई मुझे और चैलेंज देना चाहता है मैं जरूर एक्सेप्ट करूंगा। मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट लाजम कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज।